इंटरेस्टिंग फैक्ट अबाउट स्नीज। नंबर 1, यदि आप अचानक धूप में निकलते हैं तो आपको छींक आ सकती है। नंबर 2, छींक आने के दौरान आंखें बंद हो जाती है। नंबर 3, छींक आने से हमारा शरीर फिर से रिफ्रेश हो जाता है। नंबर 4, एक सामान्य छींक की रफ्तार करीब 160 किलोमीटर प्रति घंटा होता है। नंबर 5, छींक आने के समय हमारी हृदय की गति पर कोई असर नहीं पड़ता है। नंबर 6, छींक आने के दौरान उसका स्प्रे 5 फीट दूर तक चला जाता है। नंबर 7, छींक का आना बॉडी के लिए एक प्रकार का वर्कआउट के समान है। नंबर 8, एक छींक के करीब 4000 बूंदें एक बार में निकल सकती है। नंबर 9, छींक आ रही हो और आप उसे रोकने की कोशिश कर रहे हो तो यह सेहत के लिए नुकसान पहुंचा सकती है। नंबर 10, यदि आप नींद में हो तो कभी छींक नहीं आ सकती है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो थोड़ा भी पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।